ये भी ले लो, ये भी ले लो, ये भी ले लो, ये भी ले लो, ये भी ले लो। ओ माय गॉड। ऐसे खिलाना तो छोटे बच्चे सब सीख जाएगी ना तो फिर खाएगी। देखो किसने गिरा दी उसने मेरे हाथ में और ये ले ली। नमकीन पसंद आ रहा है, बीटू को नमकीन पसंद आ रहा है, नमकीन अच्छा लग रहा है, लो खाओ। नीचे आ जाओगी तो अच्छा रहेगा ना। तो थोड़ा हाथ नीचे करो ना आप। वो आएगी कैसे, आ जाएगी वो तो। दिखा रही है ना। और को बुला ले आओ, अपने भाई बहनों को, भाई बहनों को बुला ले आओ। हाँ देखो किस किस खाने लग गई, किसने छोड़ दी थी ना उसने, दूसरी वाली गिरा दी थी। चुप क्यों निकाल रही हो?